ओपनिंग में देखो हमारे साथ डॉग भी रोड डेंजरस रोड। इसी के साथ साथ हम आपको अपना इलाका भी दिखाएं, रत्नाड़ी वैली। यहाँ बनेगी वेरियम वीडियो। ये हमारे धीरज भाई उस्ताद जी, एक बार थोड़ा सा नज़दीक चल जाते हैं इनके। चलो चलो देखना, यहाँ पे खड़ा भी है यार। चलो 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 बस।